कल रात भी बारिश खूब हुई और बादल जोर से बरसा था। गलियां कूचे जल थल थे, पर सोच का सहरा प्यासा था। बारिश की बरसती बूंदों ने जब दस्तक दी दरवाजे पर, महसूस हुआ तुम आए हो, अंदाज तुम्हारे जैसा था। हवा के हल्के झोंके ने जब आहट पाई खिड़की पर, महसूस हुआ तुम गुजरे हो, एहसास तुम्हारे जैसा था। मैंने भी गिरती बूंदों को जब रोकना चाहा हाथों पर, एक सर्द सा फिर एहसास हुआ, वो लम्स तुम्हारे जैसा था। तन्हा में चला फिर बारिश में, एक झोंके ने फिर साथ दिया। मैं समझा तुम हो साथ मेरे, वो साथ तुम्हारे जैसा था। फिर थम ही गई वो बारिश भी, और रही न बाकी ख्वाहिश भी। मैं समझा छोड़ गए हो तुम, अंदाज तुम्हारे जैसा था।